हेलो दोस्त, आरआरबी एनटीपीसी फाइनल रिजल्ट जारी ही होने वाला है ऐसा लग रहा है। लेकिन कुछ ऐसा भी माहौल है कि कोर्ट का केस जल्दी निपटने के इशारा कर रहा है। रेलवे जल्दी कर रहा है और कोर्ट कह रहा है कि हम गाड़ी सुनवाई पहले 11वें मंथ में थी, अब 9/9/2022 को करेंगे। ऑफिशियल नोटिस आ गया है जजमेंट का, और साथ में रिजल्ट के बारे में क्या कहा जा रहा है कि उसके बाद दिया जाए तो अच्छा होता। ये पिटिशनर का कहना है, जो याचिका करता है उनको कहना है, लेकिन रेलवे तो कह रहा है कि मैं तो जल्दी करूंगा। रेलवे तो बोला 2022 अक्टूबर तक हमें फाइनल कर देना है, ऐसा याचिकाकर्ता के माध्यम से नोटिस में दिया हुआ है। तो कहिएगा कि नोटिस कहाँ आया है। तो दो चीज़ पहले जो चलेंगे, आपको वेबसाइट पे बिना वेबसाइट की बात नहीं करना, थोड़ा सही नहीं रहता। तो यहाँ पे जो कोर्ट केस था जिसका वो ये 11/2 जिसकी सुनवाई होनी थी, नेक्स्ट हियरिंग उसकी डेट थी 25/11/2022। लेकिन बीच में कोर्ट में ये बोला गया कि 25/11/22 को आप सुनवाई करेंगे तो हमारा सब कुछ खत्म हो जाएगा, रिजल्ट पहले अक्टूबर 2022 में रेलवे दे देगी। फाइनल प्रोसेस वो नोटिस में हम पढ़ेंगे तो हमारा क्या होगा। तो कोर्ट ने भी इस पे विचार करते हुए मान लिया है कि अगली सुनवाई का डेट अभी यहाँ आ गया है 9/9/2022, और आज तारीख आपको दिख ही रहा होगा 6/9/2022, यानी 3 डे का फैसला है रिजल्ट और डिसीजन में। अब डिसीजन का फैसला इसलिए मैं कह रहा हूँ कि कोर्ट ने लिखा है कि सारी सुनवाई पूरी हो गई है। जो नोटिस है उसको हम पढ़ेंगे हिंदी इंग्लिश दोनों में। उसमें लिखा है सुनवाई पूरी हो गई है, केवल फैसला आना बाकी है। अब चलिए उस नोटिस पे, तो उस नोटिस पे आएंगे तो सब पहले आपको इंग्लिश में, जो लोग जानना चाहते हैं उनके लिए इंग्लिश में, केस वही है जिसकी दिल्ली न्यू हाई कोर्ट से एक ऑर्डर आया है। ऑर्डर के कॉपी है ये, कॉपी में माननीय जज के नाम के साथ जितने भी वकील हैं उनके नाम का है, और संदीप कुमार वर्सेज अदर्स थे उनके वकील का भी नाम दिया हुआ है, मिस ममता आर्या जी। उनके बाद आपके यूनियन जो रेलवे ने अपनी पूरी फौज लगाई है, फौज मतलब कहने की अपनी वकीलों की फौज है, यानी कितने वकील रेलवे ने लगाया है आप देख लीजिए। एक मिनट में थोड़ा सा नेटवर्क का इशू आ रहा है। 1 2 3 4 5 6 एक के अगेंस्ट 1:6 की आपकी CBAT का कैंडिडेट है। एक वैकेंसी पे 6। समझिएगा कितना पावर लग रहा है रेलवे की तरफ से, इसको थोड़ा गौर से ध्यान देने की ज़रूरत है। मैं इसका कोई सपोर्ट और विरोध नहीं, मैं एक्चुअल जो कंडीशन है उसको बता रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए ऑर्डर में दिया हुआ है 1/9 को ऑर्डर दिया है हाई कोर्ट ने कि कैट में जो केस चल रहा है जस्टिस जी के नाम से, इन्होंने सारी चीज़ें एक एक लिखा है कि सारी कंडीशन ये है, इस कंडीशन से आगे बढ़ना है। इसमें ये दिया हुआ है 15/11 को आपने सुनवाई का डेट दिया था, रिजल्ट अक्टूबर 2022 में कंप्लीट हो जाएगा, और जो हमारी कोर्ट की सुनवाई हो गई है तो इसको पहले किया जाए। तो डेट इन्होंने 9/9/2022 को बोला है कि इसके आसपास आप फिक्स कर लीजिए कि क्या करना है, क्या रिजल्ट करना है इसके बारे में। अब इसका हिंदी ट्रांसलेशन थोड़ा, कुछ लोग कहेंगे कि हिंदी में देखेंगे तो हमें भी समझ में आएगा। एक मिनट हाँ, यहाँ से आइए। ये सब ऊपर वाला रहने दीजिए, जितने लोग हैं। नई दिल्ली के रीट है उसके बारे में इन्होंने दिया आदेश, 1/9 को आदेश जारी किया उसके बारे में है। उसके बारे में नीचे वाली बात, नोटिस पहले क्या है, नोटिस जारी करें, प्रतिवादी विद्वान अधिवक्ता स्वीकार की जाती है, नोटिस जारी किया जाता है, जिसके खिलाफ याचिकाकर्ता ने कहा है कि मूल आवेदन 25/11/2022 को ट्रिब्यूनल में सूचीबद्ध है, यानी यहाँ पे सुनवाई होनी है जो आपने वेबसाइट पे देखा है। उस समय तक चयन प्रक्रिया पूरी होने की संभावना है, जिससे याचिकाकर्ता पे प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। प्रतिकूल क्या प्रभाव पड़ेगा, तो उन्होंने बोला है CBT 1 का रिजल्ट जो CBT 2 क्वालिफाई कैंडिडेट का था, याचिकाकर्ता ने बोला है कि रिवाइज रिजल्ट नहीं होनी चाहिए। इस पे क्या अंतर पड़ेगा, 1 मिनट।
प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा, यानी प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा यानी उसके रिजल्ट पे इफेक्ट पड़ेगा। जब वैकेंसी सिलेक्शन प्रोसेस हो जाएगी तो हमारा आवेदन का क्या होगा, तो ये प्रतिकूल है। उसके बाद तीसरे नंबर में लिखा है कि अगर आपकी हम मानते हैं, आपकी बात हाई कोर्ट ने बोला है, आपकी बात हम मानते हैं, जो आपके विद्वान अधिवक्ता ने यह प्रस्तुत करते हैं कि चयन प्रक्रिया, विद्वान का थोड़ा सा देख लीजिएगा, वहाँ पे इंग्लिश में कुछ और होता है। चयन प्रक्रिया, विद्वान एक्चुअल में वो विद्वान नहीं है और ये शाब्दिक शब्द है, इसको ध्यान देंगे। अक्टूबर 2022 के अंत में पूरी होने की संभावना नहीं है। यह देखा गया है कि याचिकाकर्ता ने शीघ्र सुनवाई का आवेदन दिया है, जिसे 9/9/2022 को अधिकरण के समक्ष सूचीबद्ध किया गया है। यानी 9/9/22 को आपका सुनवाई है, आज है 6/9/2022, 3 दिन का बाकी है रिजल्ट, फैसला और कुछ इन्फॉर्मेशन आने में। उसके बाद चौथे नंबर पर लिखा है, तदनुसार याचिका का निपटारा ट्रिब्यूनल के अनुरोध के साथ किया जाता है कि 9/9/2022 को उसको तुरंत बाद अंतिम निपटान या याचिकाकर्ता के मूल आवेदन के लिए अधिमान अक्टूबर 22 के अंत तक चयन प्रक्रिया होने से पहले सूचित किया जाता है कि ट्रिब्यूनल के समय पूर्ण हो गए हैं। अब यहाँ देखिएगा कितना सिंपल सी बात लिख दी है इन्होंने कि आपको सुनवाई का डेट तो मिल गया 9/9/22 या उसके तुरंत बाद अंतिम निपटान के लिए याचिकाकर्ता को मूल आवेदन के लिए ख़त्म करना है। यानी आप 9/9 को फैसला दे दीजिए या उसके तुरंत बाद आपकी डेट रख के इसका मूल आवेदन का दे दीजिए, जिससे अधिमानतः अक्टूबर 2022 के अंत तक चयन प्रक्रिया को पूरी होने से पहले सूचित किया जाता है कि ट्रिब्यूनल के समय पहले पूर्ण हो चुका है। यानी कुल मिला के कहें कि इसमें 2 इंस्ट्रक्शन निकलता है। अगर लैंग्वेज की बात ना करें तो सिंपल सी आप बात करें तो यहाँ 2 चीज़ आपके पास निकलती है कि 9/9 को एक कुछ न कुछ जजमेंट आएगी, 9/9/22 को वो जजमेंट पक्ष में होगा, विपक्ष में होगा। जनरली अब इसके लिए तो मैंने पहले ही बोला, पक्ष और विपक्ष का फैसला यहाँ से होगा कि कौन पावर ज़्यादा लगा रहा है, शिकायतकर्ता या शिकायतकर्ता एक अधिवक्ता लगा के या रेलवे 6 अधिवक्ता लगा के। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि रेलवे जल्दी करने की कोशिश में है और इसको निपटाने की कोशिश में है। और क्योंकि इन्होंने रिजल्ट नहीं देना होता तो CBT 2 कराते ही नहीं, इन्होंने CBT 2 भी करा दिया, साइको टेस्ट भी करा दिया, टाइपिंग टेस्ट भी करा दिया। यानी रेलवे का एक्सपेक्टेशन है कि रिजल्ट जारी करना है, पटिशनर का एक्सपेक्टेशन है कि मेरी बात मानी जाए। दोनों की सही अपनी जगह पे है, लेकिन अब ये कोर्ट का फैसला है। कोर्ट के फैसला जो आएगा उसके बाद हमें लगता है कि ज़्यादा उम्मीद है कि कुछ जल्दी ही नोटिस आएगी और जजमेंट हम नहीं दे रहे हैं। कुछ लोग बोलेंगे आप बता दो रिजल्ट कब तक आएगा, तो मुझे लग रहा है रिजल्ट रेलवे का अंडर प्रोसेस तो था ही, जल्दी ही आ जाएगा। लेकिन अब लग रहा है कि अगर रिजल्ट जल्दी आ रहा है तो आपका फैसला भी जल्दी आ रहा है, दोनों एक ही साथ लगभग पहुंचने वाले हैं डेट पे। तो थोड़ा बहुत डिले हो सकता है, लेकिन हमें लगता है जल्दी ही आपका रिजल्ट आ जाएगा और ये कोर्ट का भी फैसला जल्दी आ जाएगा। थैंक यू, धन्यवाद।